गाड़ी है लिंकन। इसके अंदर प्रॉब्लम ये है, गाड़ी मिसिंग कर रही है बहुत ज़्यादा। ये कोड आया था मिस फायर डिटेक्ट, ठीक है। 7 नंबर जो मैंने उसके डाटा स्ट्रीम में चेक किया है, नंबर 7 जो मिस फायर कर रही थी गाड़ी, ठीक है। नंबर 7 का सिलेंडर काम नहीं कर रहा। अब हम नंबर 7 का प्लग खोल के उसकी करंट वगैरह चेक करेंगे, उसके बाद आपको बताएंगे इंशाल्लाह। ये आगे से चीज़ें खोली इसलिए मैं स्टार्ट करके नहीं आपको बता सका, कस्टमर सामने था, तो इसलिए मैंने उसकी डाटा स्ट्रीम में चेक किया, नंबर 7 नहीं काम करा प्रॉपर, तो उससे गाड़ी बहुत ज़्यादा मिसिंग कर रही है, ठीक है। ये देखें, इसका 1 नंबर है, ठीक है। ये 2 नंबर है, क्योंकि इसका आपको पहले मैंने वीडियो में बताया था कि जो हेड आगे आता है उसका 1 नंबर होता है। 1 2 3 4 5 6 7, ये पीछे वाला 7 है, लास्ट वाला। सबसे पहला काम जो होता है कि इसका ना पहले करंट चेक करते हैं, जो हमारा काम है। कि देखिए पावर आ रही है, इसका मतलब है कि इसके नीचे प्लग खोल के चेक करेंगे कहीं और प्लग में ऑयल तो नहीं आया हुआ, इसके अंदर कोई और प्रॉब्लम तो नहीं है, ठीक है। गाड़ी बंद करो। इसका प्लग खोल के अब चेक करेंगे। खोलो जी प्लग, क्योंकि इसके अंदर ये भी मसला हो सकता है कि इंजन का प्रेशर ना आ रहा हो। तो तुला लेना पता हर बार कर ले, इंजन का प्रेशर ना आ रहा हो, इंजन में ऑयल आया हो, कोई और भी मसला है, क्योंकि इंजन धुआं मार रही है गाड़ी साथ में, और 7 नंबर मिस फायर मार रहा है, तो उसको हम चेक करते हैं, ठीक है। तो इंजन में प्लग खुलता है, ये प्लग ओपन किया, इसके अंदर ऑयल आया हुआ है, ठीक है, ऑयल आया हुआ है। तो इसके अंदर प्रॉब्लम यह है कि ये इंजन की प्रॉब्लम है गाड़ी में। तो अगर आपके पास कोई गाड़ी आती है तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं, अपनी फ़ीस ले लें चेक करने की। लेकिन अगर इसके अंदर पेट्रोल वगैरह आता तो फिर और मसला था, लेकिन इसके अंदर इंजन आया हुआ है, तो इस वजह से गाड़ी धुआं भी मार रही है, तो इसके इंजन के अंदर प्रॉब्लम है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो करें लाइक, चैनल पे नए हैं तो चैनल को करें सब्सक्राइब। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नई टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।